हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल श्वेताज किचन में आपका स्वागत है। आज बहुत ही स्पेशल है ये वीडियो, जो कि बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। जब भी बच्चों को सर्दी खांसी होती है तो हम चाहते हैं कि होम रेमेडी से सही हो जाए। जब सर्दी खांसी कम होती है तो हम एक दो बार ट्राई ज़रूर करते हैं होम रेमेडी, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन फॉर लेटेस्ट वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम टर्मरिक वाटर बनाएंगे, हल्दी वाला पानी, जिससे कि गार्गलिंग करने पे बच्चों को बहुत राहत मिलती है गले में। जब भी उनको खांसी होती है तो गले में ईचिंग होती है, तभी होती है, तो इससे उनको काफ़ी राहत मिलेगी। इसके लिए मैंने एक गिलास पानी लिया है, उसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाला है। अब एक पिंच हल्दी पाउडर डालेंगे इसमें। हल्दी सबको पता है एंटीबैक्टीरियल होता है, तो जब भी थ्रोट इन्फेक्शन होता है तो हनी और टर्मरिक पाउडर बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इसे अच्छी तरह से हम उबाल लेंगे। अब गैस को ऑफ़ कर देते हैं, इसे एक ग्लास में ट्रांसफ़र कर दीजिए। उसके बाद इसमें हम 1 टीस्पून हनी डालेंगे। हनी भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। जब भी खांसी होती है, हमें टॉन्सिल होती है, इस पानी से आप गार्गलिंग करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है ये पानी। ऐसे भी आपको सर्दी खांसी हो, बड़े लोगों को भी, तो इससे आप गार्गलिंग करने पर ना बहुत ही आपको अच्छा फील होगा। गले में ईचिंग कम हो जाएगी, जिससे कि खांसी कम होगा। इसे आप पी भी सकते हैं और गार्गलिंग भी कर सकते हैं। अब हम मस्टर्ड ऑयल बनाएंगे मिक्स करके कुछ मसाले। इसके लिए मैंने 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल ले लिया है। जब हल्का सा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम कटा हुआ लहसुन डालेंगे। ये 3 से 4 कली है लहसुन का, और फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। इस ऑयल से ना बच्चों को मसाज आप कीजिए, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये। रात में सोने के पहले उनके चेस्ट पर, बैक पर, पैरों में, हाथ में आप इससे मसाज कीजिएगा। इससे क्या होगा, म्यूकस सब जो भी बॉडी में होता है वो बच्चों के पोटी के थ्रू निकल जाएगा। इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून अजवाइन, हाफ़ टी स्पून मेथी दाना और 1/4 टीस्पून हींग डाला है। ये सब बहुत ही फ़ायदा करता है जब भी बच्चों को सर्दी लगती है तो सोने के पहले इस तेल से आप एक बार ज़रूर मसाज कीजिए बच्चों का, जब भी उनको सर्दी हो, कोल्ड हो, खांसी हो। अब इसे हम छान लेंगे। आप इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं 1 महीने तक। तो मैंने जितना बनाया है इसे 3 से 4 बार आप आसानी से मसाज कर सकते हैं। ये थोड़ा सा जब ठंडा हो जाएगा, हल्का सा गुनगुना रहेगा, तब आप मसाज कीजिए और सोने के पहले कीजिए और पूरे बॉडी को फिर ढक दीजिए। बिल्कुल भी हवा नहीं लगना चाहिए, फिर ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। अब एक ड्रिंक बनाते हैं जिससे बच्चों को इंस्टेंट एनर्जी मिलेगी। ये एप्पल है जिसको मैंने इसे छील लिया है, ये 1/4 एप्पल है। अब इसको हम ग्रेट कर लेंगे। जब भी बच्चों को सर्दी या खांसी होती है तो वो खाना खाना बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं, जिससे उनको बहुत वीकनेस भी फील होता है, बहुत क्रैंकी हो जाते हैं, बस रोना आता है उनको। समझ नहीं आता कि किस वजह से रो रहे हैं, बट रोना होता है उनको। तो आप कुछ ऐसा दीजिए जिससे उनको इंस्टेंट एनर्जी मिले और वो पी भी लें आसानी से। कुछ बच्चों को आप मिल्क से ना एलर्जी भी होती है, जब खांसी होती है आप मिल्क दीजिए तो उनका खांसी बढ़ जाता है, तो उनको ये ड्रिंक आप ज़रूर दीजिए। बट कुछ बच्चों को मिल्क फ़ायदा करता है तो आप उन्हें हल्दी वाला दूध दे सकते हैं, बहुत फ़ायदेमंद होता है वो। तो अभी एप्पल वाला ऐसे पानी बनाएंगे हम, इसको मैंने ग्रेट कर लिया है। अब 1 गिलास पानी लेंगे। पानी जब हल्का सा गर्म हो जाएगा उसके बाद ग्रेट किया हुआ एप्पल डालेंगे और कुछ भी नहीं डालना है। इसको मिक्स करते हुए अच्छी तरह से इसको बॉईल करेंगे मीडियम फ्लेम पर। 1 गिलास पानी को हमें बॉईल करते हुए हाफ़ कर लेना है, मतलब आधा गिलास कर लेना है, तब तक इसे हम बॉईल करेंगे। आप इसे 2 से 3 बार बच्चों को पिला सकते हैं। इसका टेस्ट भी अच्छा लगता है, बच्चे आसानी से पिएंगे और उनको एनर्जी भी मिलेगी, फ़ायदेमंद भी होगा। आपको अगर ज़्यादा बनाना हो तो आप ज़्यादा एप्पल यूज कीजिए।
बट 1/4 एप्पल एक ग्लास के लिए इनफ है। ये तीनों रेमेडी ना बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, बट अगर बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कीजिए। होम रेमेडी तब तक फ़ायदेमंद होती है जब तक कि खांसी या सर्दी बहुत कम हो। स्टार्टिंग में ही आप यूज कीजिए ताकि बढ़े नहीं, तब तो ये बहुत फ़ायदेमंद होती है। लेकिन बहुत ज़्यादा अगर बढ़ गया है तो आपको दवा देना पड़ता है, तो आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिए। अब इसको हम अच्छी तरह से छान लेंगे और जब हल्का सा गुनगुना हो जाएगा ना, वार्म हो जाएगा, फिर बच्चों को पीने के लिए देंगे। ये बहुत ही फ़ायदा करता है, बहुत ही एनर्जी वाला ड्रिंक होता है ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये तीनों रेमेडी आपके बच्चों को जब भी हल्की सी सर्दी खांसी हो तो गार्गलिंग करने के लिए हल्दी वाला पानी बना कर दीजिए। नमक, हल्दी और शहद, हनी और सरसों के तेल से मसाज कीजिए और ये एप्पल वाला ड्रिंक दीजिए। उनको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन फॉर लेटेस्ट वीडियो। थैंक यू।